क्या आपकी वॉशिंग मशीन से भी जब कपड़े निकालते तो ऐसी बास आती है? यक! आप खुद ही देख सकते हैं कि कितना ग्राइम और डिटर्जेंट रेजिड्यू बचा है। अगर आपकी वॉशिंग मशीन का भी ये हाल है तो उसके लिए एक हैक है। ये है क्लेंजमो वॉशिंग मशीन क्लीनर। दिस लिटिल पाउच सेव्ड मी एंड इट इज अ टोटल गेम चेंजर। मैं एक पाउडर का पैकेट ड्रम में, सोप डिस्पेंसर में और रिम में डाल दी। याद रखिए मशीन में कोई कपड़े नहीं होने चाहिए। फिर मैंने डीस्केलिंग की सेटिंग ऑन कर दी है और मेरी मशीन हो जाएगी पूरी क्लीन। आप खुद ही देख लो, ये टॉप लोड और फ्रंट लोड दोनों वॉशिंग मशीन में यूज कर सकते हैं। नाउ आई विल गेट fresh smelling laundry again. Once a month, use the descaling powder and keep your laundry fresh and clean.